एक किसान गर्मी से बुरी तरह बेहाल हो रहा था। पंखे चलने के बावजूद उसके शरीर से पसीना रुकने का नाम नहीं ले रहा था। गुस्से में आकर वो अपने तोते को बुलाता है और चिल्लाकर कहता है, जा मेरे लिए बर्फ का इंतजाम कर। ये सुनते ही तोता वहां से उड़ जाता है और खेत में जाकर एक छोटा बर्फ का पौधा लगाता है। फिर वो उसमें एक लाल रंग की दवाई डालता है, जिससे पौधा 1 घंटे के अंदर बड़ा हो जाता है और उसकी टहनियों पर बर्फ जम जाती है। अब तोता उसी बर्फ से एक छोटा सा घर बनाना शुरू करता है और थोड़ी ही देर में पूरा घर तैयार हो जाता है। फिर वो किसान के पास आता है और कहता है, आपका काम हो गया। किसान खुशी खुशी उठता है, लेकिन फिर भी उसकी आंखों से आंसू बह रहे होते हैं, क्योंकि अभी तक किसी ने उसे लाइक नहीं किया होता।